영구아, जो चाहे लो मेरी तरफ से। नो थैंक्स। बोलो क्या बात है। मिस्टर यांग, तुम काम क्या करते हो? मुझे नहीं लगता कि हमें एक दूसरे के बारे में इतना जानने की कोई जरूरत भी है। तो मुझे बताओ, तुम आखिर मुझसे चाहते क्या हो? मुझे तुम में नफरत दिखाई दे रही है। लगता है किंशी ने मेरे बारे में तुम्हें बुरा भला कहा होगा। शादी को कितने साल हो गए? 2 साल। 2 साल? और तुम्हें अब तक नहीं पता कि उसे मीट से एलर्जी है? हाँ, लोग बदलते हैं, पर एलर्जी कैसे बदल सकती है? और फिर तुम्हारे जैसे कुंवारा लड़का जब ऐसी शादी करता है तब उससे और क्या उम्मीद की जा सकती है? खैर, छोड़ो। कॉन्ग्रेचुलेशंस। उसने तुम्हें छोड़ा था, है ना? जाहिर है तुम्हारे जख्म अभी भी ताजा होंगे। तुमसे मिलने से पहले मैं तुम्हारा नाम तक नहीं जानता था। इसका मतलब कि वो तुम्हें पूरी तरह से भूल चुकी है। और ये सच है। मेरी वाइफ एक अच्छी औरत है, इसीलिए मैं चाहता हूं कि तुम अपने पास्ट को पूरी तरह से भुला दो, क्योंकि अब हमारी शादी हो चुकी है। तुम ज्यादा सोच रहे हो। वैसे तुम्हारा सेंस ऑफ ह्यूमर काफी अच्छा है। मेरी वाइफ को शादी से परहेज नहीं है, कम से कम मेरे केस में तो नहीं है। तुम एलर्जी की दवाई लेने गए थे ना? अगर तुम्हें वो ना मिले तो वो कार बूट के मेडिसिन बॉक्स में रखी हुई है। मैंने ही वहां रखी थी। वो हर बार दवाई खरीदना भूल जाती थी, इसलिए मैं हर 2 साल में उसे रिप्लेस कर देता था। तुम्हें अब भी लगता है कि तुम उसे मुझसे ज्यादा जानते हो? मैं उसके लिए नई दवाई लेकर आया हूं। तुम्हारी दवाई उसने फेंक दी थी क्योंकि वो एक्सपायर हो गई थी। मैं दवाई ले आया। ये दूसरा बॉक्स कहां से आया? मिस्किन, मिस्किन, मैं अभी ताओ जुनहुई से मिला था।
अरे जल्दी आओ, वाइन क्यों खत्म हो गई है? अरे ड्रिंक लेकर आओ। अरे देखो ना, वाइन खत्म हो गई है। तुम्हें और चाहिए क्या? बोलो ना चाहिए कि नहीं? हाँ चाहिए, बिल्कुल चाहिए। एक और रॉयल सैल्यूट। एक मिनट रुको। अरे एक से क्या होगा, मुझे दो चाहिए। गुड मॉर्निंग। इतना बड़ा तो कमरा था, गाड़ी में सोने की क्या जरूरत थी? तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना था। तुम्हारे खर्राटों से एक बार मैं सो जाऊं तो भूचाल भी आए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वो तो देखा मैंने। हम कहाँ जा रहे हैं? घर पर बेड लगा लो, मुझे अर्जेंटली कहीं पहुंचना है। माउथ वॉश और वेट वाइप्स उसके अंदर है। कल जब मैं कमरे में आ रहा था तो ताऊ जुनही से मिला था। आई एम सॉरी। कोई बात नहीं। तुम ताऊ जुनही से मिले? उसने तुमसे क्या कहा? उसे हम पर शक तो नहीं हुआ ना? ज्यादातर तो वही बात कर रहा था। क्या बात कर रहा था? मुझे लगता है ताऊ जुनही को तुम्हारी शादी की फिक्र है और उससे कहीं ज्यादा उसे तुम्हारी फिक्र है। वो आदमी भरोसे के लायक नहीं है, छोड़ो उसे।